पॉपकॉर्न आखिर किसे नहीं पसंद, बच्चा हो या बूढ़ा सभी का फेवरेट। लेकिन क्या आप जानते हैं पॉपकॉर्न के बनते समय उछलने का कारण? आइए देखिए, इसके पीछे है 4 कारण। सबसे पहला टेम्परेचर एंड प्रेशर, दूसरा पानी की मात्रा, तीसरा स्टार्च और चौथा इसकी लेयर पेरी कैप। जैसे ही इसे बहुत ज्यादा टेम्परेचर यानी कि हीट दी जाती है तो पॉपकॉर्न के अंदर का जो पानी है वो भाप में कन्वर्ट होने लग जाता है। बहुत ज्यादा हाई अमाउंट ऑफ हीट देने पर वो भाप फट जाती है और स्टार्च जो है वो सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, जिसके कारण ये उछलता भी है और आवाज भी आती है, जिससे हमें ये पता चलता है कि पॉपकॉर्न रेडी हो गया है। तो कैसा लगा ये जान करके जरूर बताइएगा।